और शंकर रुक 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 एक बात पूछू तने क्या बात पूछे दो माता सा क्या रे अल्लाह हटड़ थे तो डा दे मेरे ए शिवजी यार आ पार्वती आ जोड़ी हरी ये अपाल गाड़ी कटा है अपल जोड़ी है खत्म हो गई लीरे यार में अब यार बुझिया तो खा लिया नहीं प्रसाद ले ले भाई जी आ जाओ प्रसाद ले ले प्रसाद है अरे बोले प्रसाद देगा चलेंगे चला प्रसाद प्रसाद हां अरे तेरे हाथ हो रहा अगर सब चल बंद बंद कर लो बंद तो हाथ हो ले नहीं प्रसाद प्रसाद लेना अपन वो तो घना प्रसाद देना अब जा रहा धीरे अब जा दो भाई जी दे दो प्रसाद ये कोई कौन से रुपये लगे प्रसाद राडे जितने लगे भाई जी रोक्या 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 अरे भाई जी रोको रोको ओ भाई जी रोक लियो तो हुई चालियो अरे किस गांव जाई रे अरे बिहार जावा बिहार है हां बिहार कौन जा तो बीकानेर जाई खत्म होइडा लेडीज चप्पल जूते लेडीज चप्पल जूते लेडीज चप्पल जूते मात्र 100 रुपया लो भाई जी दिखाओ लेडीज चप्पल जूती और पर के लेकिन खड़ा लेडीज है मारे में जो लेडीज मारे आई कोनी तो जरा थे अरे चप्पल जूते मारे नहीं ये तो बिहार बिहार पर वेरे बाहर में चप्पल जूते ले जाए हर बिल्डिंग का बात बताऊं हां बता बता देखिए नहीं जे तो मोबाइल घोड़ी चढ़ गई नहीं हाँ। तो मैं आगे बाजार बढ़ के दिन ओ यार दारूडी और बेड़ो सब खत्म हो हमारे गांव में ओ ही है बजरंगिया हां अब आ गया होली का दिन हां यार मैं तो भाई खेलूं भाभी साहब होली फुल मजा करया फुल रंग लगाया अब भाभी साहब होली खेलया तू रोकना नहीं घणे दिन रोक लिया अब मैं थोड़ी खेल खत्म होड़ा मैं तन ने जो मार फोन में शापा गेम कौन खेलन दियो तन होली खेलन ने भाभी सागे खेलन शहर चार मुकदमो लगा जेल में टेका देऊ